नमस्कार, योग दिशा चैनल में आप मिल सकता है। अब पहले देखते हैं आवाज़ आती क्यों है। ऐसे जॉइंट में करते हैं ना, आवाज़ आती है, हर एक जॉइंट में आती है, हाथों में आती है, पैरों की उंगलियों में आती है, रीढ़ की हड्डी में आती है और हमारे और भी जो जॉइंट है जैसे नी जॉइंट है, शोल्डर जॉइंट है, इसमें आवाज़ आती है पर दर्द नहीं होती। पर जैसे आवाज़ आती है उसके बाद बहुत रिलीफ सा फील होता है। इसकी जो अब ये आती क्यों है इसके बारे में पहले पता होना चाहिए। अगर हम इसको इग्नोर करते जाएंगे आगे जाके ये जॉइंट की ट्रबल में तब्दील हो जाएगी या फिर हमारी जॉइंट में स्टिफनेस आ जाएगी। हमेशा छोटी बीमारी आती है, अगर हम उसको इग्नोर करते हैं फिर ही वो बड़ी बीमारी में तब्दील होती है। जो पटाखे लग रहे हैं हमारी आवाज़ में, जो कटकट की आवाज़ आती है, ये छोटी ट्रबल है। छोटी आगे जाके गठिए में तब्दील हो सकती है या फिर हमारे स्टिफनेस हो सकती है हमारे जोड़ों में। ये आती क्यों है उसके ऊपर पहले बात करें। हमारी बॉडी 5 तत्वों से बनी हुई है। आकाश, पृथ्वी, जल, वायु और अग्नि तत्व, 5 तत्व जिनके साथ ये बनी हुई है। अब जैसे ही आकाश का मतलब होता है शून्य, खाली जगह, अगर हमारी खाली जगह भर जाए तब ये आवाज आती है, तभी तो हमें कोई दर्द नहीं होती। जैसे खाली जगह जैसे ही कम हो जाए, खत्म हो जाए, उस जगह के ऊपर प्रेशर बन जाता है जिसकी वजह से हमारे शरीर में आवाज आती है इसको रिलीज करने की। अब ये क्यों आ रही है? क्योंकि जब हमें भूख लगती है तब हम खाना को इग्नोर कर देते, जब हमें प्यास लगती है तब हम पानी का इग्नोर कर देते हैं, जब हमें नींद आती है हम नींद से दूर होना शुरू हो जाते हैं, हम चाय कॉफी पीना शुरू कर देते हैं, जब हम खुश होते हैं हम खुशी को रोक लेते हैं कि नजर ना लगे, इसीलिए ये प्रॉब्लम आती है। अब इसको प्रॉब्लम को दूर कैसे करना है? जब भूख लगे तब खाना खाओ, जब प्यास लगे तब पानी पियो, जब नींद आए तब सो जाओ, जब खुशी आपको खुश होने का दिल करने लगे ना, हंसना है, तब हंसना शुरू कर दो, तब ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसमें अब योग आसन कैसे हेल्प करता है? योग आसन आपको एक डिसिप्लिन पे लेके आ जाएगा, अनुशासित बना देगा। जब बंदा अनुशासित हो जाए, डिसिप्लिन पे रहना शुरू हो जाए, तब आपके शरीर में कभी भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसी के लिए आज मैं आपके लिए महावीर आसन के 5 आसन लेके आया हूं। अगर आप महावीर के 5 आसन करते हो आपके शरीर में डिसिप्लिन आ जाएगा, क्योंकि जिसको बोला हुआ है महावीर आसन, ये आपको अनुशासित कर देगा, डिसिप्लिन कर देगा, जिससे आपको नींद भी अच्छी आएगी, भूख भी अच्छी लगेगी और आप खुश भी रहोगे, जिससे आपके जो जोड़ों में कड़कड़ की आवाज़ आती है वो फिर आएगी नहीं, क्योंकि ये बीमारी नहीं है अभी। अब जैसे इसको इग्नोर करते जाओगे ये बीमारी में तब्दील हो जाएगी। और बीमारी आपको पहले मैंने बोल दिया है, गठिए की भी आ सकती है जिसको बोलते हैं जॉइंट ट्रबल, और स्टिफन भी हो सकती है, हमारी बॉडी स्टिफ हो जाएगी, फिर धीरे धीरे आगे जाके बड़ी बीमारी आनी शुरू हो जाएगी। ठीक है जी। अब करते आइए योगासन, महावीर के 5 आसन, ये आपकी बॉडी को अनुशासित कर देंगे। पहला आसन है हमारा, सभी आसन हमारे हैं खड़े होके। ठीक है जी। फर्स्ट आसन, ये देखिए, बिल्कुल सीधे खड़े हो जाना है और टांगों को अपना उतना फैलाना है जितना आप इजी अपने टांगों को खोल सकते हो, ये जिससे आपकी बॉडी बिल्कुल सीधी हो। ये फर्स्ट आसन करना है। सभी आसन आपने 20-20 सेकंड तक रोक के रखने हैं और सांस के साथ, और एक आसन को आपने 2 बार करना है। ऐसे 5 आसन हो जाएंगे, 10 बार हो जाएंगे। ये दोनों साइड है, दोनों साइड को आपने एक गिनना है और इसको 2-2 बार करेंगे, तब आपके ये आसन कंप्लीट हो जाएंगे, तब आपका बॉडी में अनुशासित होना शुरू हो जाएगा। फर्स्ट आसन करेंगे हम महावीर आसन। ये देखो महावीर का फर्स्ट आसन, सांस भर लेना है, रोक के अपनी बॉडी को इस जगह पे लेके आना है, ये 20 सेकंड तक रोकना है। ये आ गया, एक साइड हो गया। ऐसे ही आपने दूसरी साइड करना है। रिलैक्स हो जाओ। ये हो गया हमारा एक आसन। ऐसे आपने 2-2 बार करने हैं। ठीक है जी। अब इसका दूसरा, सांस भरा है,
2 हो गए। अब इसके बाद हमने करने हैं 3 आसन और करने हैं महावीर आसन के। ठीक है, अभी 2 किए हैं। अब इसके बाद तीसरा आसन, सांस भर लेना है, ये हो गए आपके 3 आसन। अब 2 और करने हैं। ये देखिए, सांस भर लेना है, पहले इस पोजीशन पे आ जाना है, सांस भर लेना है, ये शरीर को ऊपर खींच लेना है, बस इतना, वापस आ जाना, रिलैक्स हो जाओ। ऐसे ही दूसरी बार, सांस भर लेना है, वापस आ जाना। अब फाइनल, ये सांस भर लेना है, ये जगह पे ऐसे खड़े हो जाए, ये रिलैक्स हो जाना। ये हमारे महावीर के 5 आसन। अगर ऐसे आप करते हो, आपके शरीर में ये जो आज की जो वीडियो मैंने बनाई है वो प्रॉब्लम खत्म हो जाएगी। अगर ये आपको आज की जो आसनों की जानकारी मैंने आपको दी है अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और शेयर करना है। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए नमस्कार।